बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों हमने जो पहले अचार डाला था ना उसमें अब थोड़ा-थोड़ा सा बचा था और आज मेरा जाने हुआ था जी संडे बाज़ार। तो वहाँ से मैं थोड़े से जो है वो आम ले आया जो मुझे 150 रुपीस में मिले और पीछे मैंने उन भाईजान से बोला मेरे पास 50 रुपए हैं तो 50 रुपए में ना तुम मिर्चें डाल दो। तो अम्मा जान जो है वो अभी मिर्चें भर रही हैं और 4-5 नींबू पड़े थे फ्रिज में। अम्मा ने बोला वो नींबू भी हम साथ में डाल देते हैं। तो आज हमने फिर जो है ना वो अचार हमारा दोबारा से जो है वो प्रोसेस में है, बस बन